दोहा। आप शुरू। जय श्री राम, जय बजरंगबली। जो भी गलती है उसे क्षमा करना। अर्थ न धर्म न काम रुचि, गति न चौ निर्वाण, जन्म जन्म रति राम पद, यह वरदान नयान। सियावर रामचंद्र की जय। मुझे न अर्थ की रुचि इच्छा है, न धर्म की, न काम की, और न मोक्ष की ही चाहत है। जन्म जन्म में मेरा श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम हो, बस यही वरदान मांगता हूँ, दूसरा कुछ नहीं। जानहु राम कुटिल करि मोहि, लोग कहो गुर साहिब द्रोही। सीता राम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़त अनुग्रह तोरे। सो श्री रामचंद्र जी भी भले ही मुझे कुटिल समझे और लोग मुझे गुरुद्रोही तथा स्वामी द्रोही भले ही कहे, पर श्री सीताराम जी के चरणों में मेरा प्रेम आपकी कृपा से दिन दिन बढ़ता ही रहे। जलदु जन्म भर सूरति बिसराऊं, जाचत जल पै पाउ डराऊं। चातक रटनि घटे घटी जाई, बड़े प्रेम सब भांति बलाई। मेघ चाहे जन्म भर चातक की सुध भुला दे, और जल मांगने पर वह चाहे वज्र और पत्थर ओले ही गिरवावे, पर चातक की रटन घटने से तो उसकी बात ही घट जाएगी, प्रतिष्ठा ही नष्ट हो जाएगी। उसकी तो प्रेम बढ़ाने से ही सब तरह से भलाई है। कहना कही बान चढ़ाई जिमि दोहे, तिमि प्रीतम प्रदपने मनि बाय। भरत बचन सुनि माज त्रिवेणी, भई मृदु बानी सुमंगल देनी। जैसे तापने से सोने पर आग चमक आ जाती है, वैसे ही प्रीतम के चरणों में प्रेम का नियम निभाने से प्रेमी सेवक का गौरव बढ़ जाता है। भरत जी के वचन सुनकर बीच त्रिवेणी में सुंदर मंगल देने वाले कोमल बाड़ी बोली, तात भरत तुम सब विधि साधु, राम चरण अनुराग अगाधु। बादि गलानि करहु मन माही, तुम सम राम को प्रिय नाही। हे तात, भरत तुम सब प्रकार से साधु हो, श्री रामचंद्र जी के चरणों में तुम्हारा अथाह प्रेम है, तुम व्यर्थ ही मन में ग्लानि कर रहे हो। श्री रामचंद्र जी को तुम्हारे समान प्रिय कोई नहीं है। तन पुलकाओ के रसौ सुनी, बेनि बचन अनुकूल, भरत धन्य कही धन्य सुर, हर्षित बरसाए फूल। सियावर रामचंद्र की जय। त्रिवेणी जी के अनुकूल वचन सुनकर भरत जी का शरीर पुलकित हो गया, हृदय में हर्ष छा गया। भरत जी धन्य है, धन्य कहकर देवता हर्षित होकर फूल बरसाने लगे। प्रमुदित तीरथ राज निवासी, बैखासन बटु गृह उदासी। कई परस पर मिली 10 पाँचा, भरत सनेहु शील सुचि साजा। तीर्थराज प्रयाग में रहने वाले वनप्रस्थ ब्रह्मचारी गृहस्थ उदासीन सन्यासी सब बहुत ही आनंदित हैं और 10-5 मिलकर आपस में कहते हैं कि भरत जी का प्रेम और शील पवित्र और सच्चा है। सुनत राम गुण ग्राम सुहाए, भरद्वाज मुनिवर पही पाए। दंड प्रणाम करत मुनि देखे, मूर्ति मत भाग्य निज लेखे। श्री रामचंद्र जी के सुंदर गुण समूह को सुनते हुए मुनि श्रेष्ठ भरद्वाज जी के पास आए। मुनि ने भरत जी को दंडवत प्रणाम करते देखा और अपना मूर्तिमान सौभाग्य समझा। धाई उठाई लाई उरलीने, दीनी असीस कीर्तारत कीन। आसनो दीने नाई सिरु बैठे, चहत सकुच गोग्रो जनु भजी बैठे। उन्होंने दौड़कर भरत जी को उठाकर हृदय से लगा लिया और आशीर्वाद देकर कृतार्थ किया। मुनि ने उन्होंने आसन दिया। वे सिर नवाकर इस तरह बैठे मानो भाग कर संकोच के घर से में घुस जाना चाहते हैं। मुनि पूछब कुछ यह बड़ सोचो, बोले ऋषि लखी शील संकोच।
सुनो भरत हम सब सुधि पाई, विधि करे तब पर कुछ न बसाई। उनके मन में यह बड़ा सोच है कि मुनि कुछ पूछेंगे तो मैं क्या उत्तर दूंगा। भरत जी के शील और संकोच को देखकर ऋषि बोले, भरत सुनो, हम सब खबर पा चुके हैं, विधाता के कर्तव्य पर कुछ बस नहीं चलता। तुम गलान जी ये जान करो, समझो मात कर तूती, ताते के कही दोष नहीं, गिरी गिरा मति भूति। सियावर रामचंद्र की जय। माता की करतूत को समझकर याद करके तुम हृदय में ग्लानि मत करो। हे तात, केकई का कोई दोष नहीं है, उसकी बुद्धि तो सरस्वती बिगाड़ गई थी। यह कहत बल कहि न को, लोक वेद बुध संपत दो, तात तुम्हार विमल जसु गाई, पवहि लोक वेद बढ़ाए। यह कहते भी कोई भला न कहेगा, क्योंकि लोक और वेद दोनों ही विद्वानों का मान है। किंतु हे तात, तुम्हारा निर्मल यश गाकर तो लोक और वेद दोनों बढ़ाई पावेंगे। लोक वेद समस्त सुख कहाई, जेहि पितु देह राज सोई लेहि, राव सत्य व्रत तुमहि बोलाई, देते राज सुख धर्म बढ़ाए। यह लोक और वेद दोनों को मान्य है, और यही कहते हैं कि पिता जिसको राज दे वही पाता है। राजा सत्यवती थी, तुमको बुलाकर राज देते तो सुख मिलता, धर्म रहता और बड़ाई होती। राम गमनु बन अनरथ मूला, जो सुनि सकल विश्व भई सोला, शोभावी सबरनी अयानी, करी कुचाले अंतहु पछितानी। सारे अनर्थ की जड़ तो श्री रामचंद्र जी का वन गमन है, जिसे सुनकर समस्त संसार को पीड़ा हुई। वह श्री राम का वन गमन भी भावी वश हुआ। बेसमझ रानी तो भावी वश कुचला करके अंत में पछताती। तुमहु तुम्हारा लपय अपराधु, कहे सोयदमय ज्ञान यसाद, करतहु राजु तो समझ न दोषु, त्रामहि होत सुनत संतोष। उसमें भी तुम्हारा कोई तनिक भी अपराध कहे तो अधम अज्ञानी और साधु है। यदि तुम राज्य करते तो भी तुम्हें दोष न होता, सुनकर श्री रामचंद्र जी को भी संतोष ही होता। अब अधिकाउ भरत बल तुम्हें उचित मत एऊ, सकल सुमंगल मूल जग रघुबर चरण सनेऊ। सियावर रामचंद्र की जय। हे भरत, अब तो तुमने बहुत ही अच्छा किया, यही मत तुम्हारे लिए उचित था। श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम होना ही संसार में समस्त सुंदर मंगलों का मूल है। सो तुम्हार धनु जीवन प्राणा, बोरी भाग को तुम ही समान, यह तुम्हार अचर जुन ताता, दशरथ सुवन राम प्रिय भ्राता। सो यह श्री रामचंद्र जी के चरणों का प्रेम तो तुम्हारा धन्य जीवन और प्राण ही है। तुम्हारे समान बड़भागी कौन है। हे तात, तुम्हारे लिए आश्चर्य की बात नहीं है, क्योंकि तुम दशरथ जी के पुत्र और श्री रामचंद्र जी के प्यारे भाई हो। सुनहु भरत रघुवर मन माही, प्रेम पातु तुम सम को नाई, लखन राम सीतहि अति प्रीति, निशि सब तुम्हि सराहत दीति। हे भरत सुनो, श्री रामचंद्र जी के मन में तुम्हारे समान प्रेम पात्र तुम्हारा कोई नहीं। लक्ष्मण जी, श्री रामचंद्र जी और सीता जी तीनों को सारी रात उस दिन अत्यंत प्रेम के साथ तुम्हारा सराहना करते ही बीती। जाना मरम नहात प्रयागा, मगन होय तुम्हारे अनुरागा, तुम पर यस सनेहु रघुवर के, सुख जीवन जग जस जड़ नर के। प्रयागराज में जब वे स्नान कर रहे थे, उस समय मैंने उनका यह मर्म जाना। वे तुम्हारे प्रेम में मग्न हो रहे थे। तुम पर श्री रामचंद्र जी का ऐसा ही अगाध स्नेह है, जैसा मूर्ख विश्वासक्त मनुष्य का संसार में सुखमय जीवन पर होता है।
यह नय अधिक रघुवीर बड़ाई, प्रणत कुटुंब पाल रघुराय। तुम तो भरत मोर मते हूँ, धर दे जनु राम सनेहु। यह श्री रामचंद्र जी की बहुत बड़ाई नहीं है, क्योंकि श्री रघुनाथ जी तो शरणागत के कुटुंब भर को पालने वाले हैं। हे भरत, मेरा यह मत है कि तुम तो मानो शरीरधारी श्री रामचंद्र जी के प्रेम में ही हो। तुम का भरत संकलंकया, हम सब कह उपदेशो, राम भगति रस सिद्धि हित भाय समो गणेश। सियावर रामचंद्र की जय। हे भरत, तुम्हारे लिए तुम्हारी समझ में यह कलंक है, पर हम सब के लिए तो उपदेश है। श्री राम भक्ति रूपी रस की सिद्धि के लिए समय गणेश बड़ा शुभ हुआ है। नव विधु विमल तात जसु तोरा, रघुबर किंगर कुमुद चकोर। उदित सदा अतहि कबहु ना, घटहि न जगन बदिन दिन दूना। हे तात, तुम्हारा यश निर्मल नवीन चंद्रमा है, और श्री रामचंद्र जी के दास कुमुद और चकोर हैं। वह चंद्रमा तो प्रतिदिन अस्त होता और घटता है, जिसमें कुमुद और चकोर को दुख होता है, परंतु यह तुम्हारा यश रूपी चंद्रमा सदा उदय रहेगा, कभी अस्त होगा ही नहीं। जग रूपी आकाश में यह घटेगा नहीं, पर दिन दिन दूना होगा। कोकति लोक प्रीति अति करही, प्रभु प्रताप रवि छवहि न हरहि। निस दिन सुखद सदा सब काहू, ग्रसहि न के कई करत बुराऊ। त्रिलोक रूपी चकवा इस अश्रूपी चंद्रमा पर अत्यंत प्रेम करेगा, और प्रभु श्री रामचंद्र जी का प्रताप रूपी सूर्य इसकी छवि को हरण नहीं करेगा। यह चंद्रमा दिन रात सदा सब किसी को सुख देने वाला होगा, कि कई का कुकर्म रूपी राहु इससे ग्रास नहीं करेगा। पूरन पराम सुप्रेम पियासा, गुरु अवमान दोष नहीं दोष। राम भगति अभयमी अगाऊ, कहु सुलभ सुधा वसुसाऊ। यह चंद्रमा श्री रामचंद्र जी की सुंदर प्रेम रूपी अमृत से परिपूर्ण है। यह गुरु के अपमान रूपी दोष से दूषित नहीं है। तुमने इस यश रूपी चंद्रमा की सृष्टि करके पृथ्वी पर भी अमृत को सुलभ कर दिया। अब श्री राम जी की भक्त इस अमृत से तृप्त हो ले। भूप भगीरथ सुर सरियानी, सुमिरत सकल सुमंगल खान। दशरथ गुण गण बरनी न जाई, अदकु कहा जय सम जगनाथ। राजा भगीरथ गंगा जी को लाए, जिन गंगा जी का स्मरण ही संपूर्ण सुंदर मंगलों की खान है। दशरथ जी के गुण समूहों का तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता, अधिक क्या जिनकी बराबरी की जगत में कोई नहीं। जासु स्नेह संकोच बस राम प्रगट भय आए, जे हरि नैन कवि निरख नहीं अगाई। सियावर रामचंद्र की जय। जय श्री राम। जय श्री राम। जय श्री राम।